आईफोन 13 का बैटरी कैसे रिप्लेस करें देखिए। पहले नीचे का 2 स्क्रू खोलिए और थोड़ा सा आईपीएस देके उसको ओपनर के साहाय्य से ओपन कीजिए आराम से। और जो बस उसका बैटरी कनेक्टर जहाँ पर लगा है उसको ओपन कीजिए, बैटरी को निकालिए, नया बैटरी बिठा दीजिए। आसान से मिल जाता है मार्केट में, अच्छा बैटरी मिल जाता है। बस डन।